नमस्कार। कई बार प्रदूषण के कारण कई चीज़ों की वजह से अस्थमा की शिकायत हो जाती है। अस्थमा की शिकायत होने पर खांसी, सांस लेने में दिक्कत आदि समस्याएं होती हैं। इसके लिए घरेलू प्रयोग किया जाए वो बहुत फ़ायदेमंद रहते हैं। बड़ी इलायची, खजूर और अंगूर, इनको समान मात्रा में लेकर पीस लें और शहद के साथ इसका चूर्ण लें। जल्द राहत मिलने वाली रहती है। इसके अलावा आंवले के पाउडर को 2 टीस्पून में 1 चम्मच शहद मिला करके सुबह सुबह खाली पेट लें। कुछ दिन ऐसा करने से जल्दी राहत मिलने वाली रहती है। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।